चल चल चलाओ जी। सबसे पहले सब भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त खैर अफियत से होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त सनम खान। आप देख रहे हैं साहिवाल बकरा टीवी। तो आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। आज मंगल का दिन है तो माशाल्लाह ढोली भाई ने फिर जानवर सेल किए हैं। तो कार्गो की वीडियो है माशाल्लाह। तो माशाल्लाह लाइक शेयर फॉलो ज़रूर करें। थोड़े थोड़े जानवर माशाल्लाह चेक करें जी। कार्गो की वीडियो माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई, की हाल है? ठीक है ढोली भाई तबीयत से ठीक है ही? आज कितने जानवर सेल किए? 5 जानवर जा रहे हैं फैसलाबाद। भाई नो के 2 दफा माल गया, तीसरी दफा माल जा रहे हैं। अच्छा 5 जानवर सेल किए हैं। सेल किए, बाकी 2 बच्चे खड़े हैं ब्रीडर क्वालिटी। अच्छा वो भी चेक करा दे में वो सेल वाले खले। हाँ जी ए माशाल्लाह तैयार बकरी सेल कर छड़ी माशाल्लाह। ए किवें दंदू बकरी? 6 दंद है, दूसरा 6 दंद बिल्कुल तैयार। किन्ने दे सून लेंदी? 15-20 दे कटदी है। ए भी विच सेल होगी नासिब रेट दी हैं? 3 मान जा लंबर दास ढोली भाई 315 0315 86 57 86 57 985 इदू है एक दुए तो बात के जान माशाल्लाह। अच्छा माशाल्लाह ए पाठ भी सेल होगी माशाल्लाह। कितने दंदू किवें पाठ? 2 दान पट्टा दो दान पाठ। अच्छा सस्तियां रेटां सेल होए बिल्कुल मुनासिब रेट हैं? नाम भाजी तीन बिल्कुल मुनासिब। फैसलाबाद माल जा रहा है। फैसलाबाद जा रहा है। अच्छा पेमेंट का की शेड्यूल होया जी? पेमेंट गए अभी उन्हें लाख रुपया भेज दिता है। अच्छा बाकी वो कैरी डब्बा आ गया, उन्हें कैरी डब्बे लेंदे सिंपल। लोकेशन आदि ढोली भाई दास लोकेशन साहिवाल आ रहे फिर रोड ते पिंड है 101 चौक। ठीक हो गया जी माशाल्लाह। कार्गो दी सहूलत कार्गो सूरत पूरे पाकिस्तान में है, बच्चे सेल करन। अच्छा माशाल्लाह। ए बच्चा सीधा कर, बच्चा सीधा कर, थले छाड़ दे फेस बच्चे दा। अच्छा बच्चे दी कितनी उम्र है? ए सेल वाला खड़ा है सेल वाले खड़े हैं। माशाल्लाह। कितनी उम्र है जी इंदी? ये 4.5 महीने दा। 4.5 ਇਹਦੇ ਨਾਲ दूसरा ही कार एक है एक है आगे काला डब्बा। इंदी कितनी उम्र है? 6 महीने दा है। ये 6 महीने ਦਾ ਤੇ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਦਾ? 4.5 4। ਅੱਛਾ ਇਸ ਦਾ ਕੀ ਰੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਢੋਲੀ ਭਾਈ? हाँ जी ਸਸਤਾ ਰੇਟ ਕਰ ਦੇ ਮੈਂ ਨਾ। ਹਾਂ ਇਹ ਵੀ ਵੇਖ ਜੇ 45,000 ਦਾ ਬੱਚਾ ਦੇ ਨਾ ਕਰ ਯਾਰ। रेट सस्ता कर दे। जानवर तेरे सेल हो जाते उसे टाइम। हां देख ले तेरे को हुन लदानियां ही नहीं। बिल्कुल बिल्कुल लोडिंग दे जेड़ा ना भाई। अच्छा हुन दस इंदा की रेट फाइनल? 42,000 दा। हां ना कर यार। हां ना 42 दा। हां ना कर। पूरे 40,000 तू घट नहीं देना बच्चा माशाल्लाह 40,000 दा। अच्छा पहले कितने दे हो गए कार्गो कराई? केड़े वार नु करा? हफ्ते नु कार्गो होई सी? नहीं हफ्ते नहीं हुई, इतवार नु हुई है। नहीं हफ्ते नु कार्गो हुई। हफ्ते पिछली कार्गो हफ्ते नु हुई ते आज माशाल्लाह मंगल दा दिन है ते आज हफ्ते नु हुई कार्गो बिल्कुल। आज मंगल दा दिन फाड़ बच्चे नु फाड़। आज मंगल दा दिन है ते आज फिर फैसलाबाद दी कार्गो ढोली भाई करा रहे हैं। 12 महीने कार्गो दी तेरी वीडियो तक गई लगदियां रहंदी 24 घंटे सनम भाई तैनू तो पता है ना। बिल्कुल भाई जानते ने पक्के बंदे ने जेड़े वीडियो वेंदे रहंदे ने। अच्छा उन्हें पता है भी ये पक्के बंदे ने 24 घंटे काम कराना। हां बेजी जा को ते भाई वीडियो कॉल ते वेखेन। टेंशन ना। लोकेशन साहिवाल आ फिर रोड ते पिंड है 101 दिन। साहिवाल बकरा टीवी चैनल भी है। ए चेक कर लो जी। अच्छा हुन इंदा की रेट करें दी? कितनी उम्र है? ये 6.5 महीने दा बच्चा। 6.5 महीने दा बच्चा। हुन इंदा की रेट? सही गल होवे। हां ना पूरे 65,000 दा बच्चा देखना शायद चंगी है। फाइनल कर दे हां या ना। 60,000 दे जेड़े लेने आ अयो जे बच्चे जेड़े भाग जा 80,000 मंगदे यार। जेड़े लेने नहीं वो गल कर। 1000 और छाड़ इकट्ठे बकरे दा मैं करें दूआ बकरा ला लाया जा काला डब्बा ला ला जल। अच्छा ढोली भाई ये को जोड़ा मांग ले तो जोड़े दा की रेट हो जैसी? जोड़े दा फाइनल है 95,000 दे में। हाँ या ना वाली गल। बच्चे माशाल्लाह चंगे ने, कन्ना दी लेंथ वाइट आई। अच्छा हाँ या ना वाली गल कर। 95,000 दे कोई नहीं जेड़े लेने जेड़े लेने पूरे 92,000 दे बच्चे। हाँ या ना पूरे 90 दी। हाँ या ना आई तो घाट नहीं देने बच्चे। 90,000 दे। नंबर दास जी 0315 0315 86 57 86 57 985 लाया यार। सारे जानवर ला लोड करो जी। अच्छा ढोली भाई है बच्चे सेल करने? बच्चे सेल करने दो दांत बच्चे 2025 की कुर्बानी। खड़े करें खड़े करें। इंदे कितना वजन है 2 दांत दा? 4 मान दा। ठीक थे ए ब्लैक वाला बच्चा माशाल्लाह है बड़ी प्यारी चीज। इनू खड़ा कर। 5 मान दा वजन है माशाल्लाह। ढोली भाई ने बच्चे घर दे बच्चे। हां जी घर दे बच्चे आ। ये भी भाई ढोली भाई सेल। इन्हां दा रेट का रेट सना भाई कॉल दे करना इथे नहीं करना हैं। इन्हां ने कॉल दे करना। ठीक हो गया जी। कमाल दे बच्चे ढोली भाई को बच्चे भी खड़े हैं। जिस भाई नु चाहिए उन्हें राब्ता कर सकते हैं जी। ए चेक कर लो जी। ए चेक कर लो जी जानवर जा रहे हैं जी। गड्डी आ गई जी कार्गो हो रहे।
ए चेक कर लो जी, करो लोड जी। ए चेक कर लो, चल कर लो। अना यार चल लोड कर यार। चेक। अच्छा डोली भाई नंबर दोबारा दस दे। 15 0315 86 86 57 985। 985। ठीक हो गया, 24 घंटे जानवर मौजूद होंगे। ठीक हो गया जी। ए चेक करो, लोड हो गए जानवर। हे बंद कर। ए चेक कर लो जी। बाकी वीडियो तो करने एंड, अगली वीडियो के साथ हमें दे इजाज़त। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।